हो गया कट अभी तो आ जाओ पीछे Gentlemen, it's time for me to invite a lot of talent on stage. So please keep the applause coming. Please put your hands together as I welcome the one and only Mr. Shakti Kapoor, the man who needs no introduction. And of course, Mr. Karan Anand. Welcome, welcome, sir. Action director Chinu Verma. Gupta, dialogue writer Khalid Azmi, Raj Verma, the backbone director Sikandar. Come on, everyone, keep the applause coming. The truly, truly, truly gorgeous Mishika. Mishika Joris here. Welcome. Come on, people. Let's have a huge round of applause for the lovely lady. Time for me to invite yet another very, very gorgeous looking lady, Anupama Agnihotri. And last but not the least, ek aur bahut zyada hi khoobsurat ladki hamare beech hai. जोरदार तालियां हो जाए फॉर नन अदर देन दिगगना सूर्यवंशी. और अब क्या बोलूं मैं, जोरदार तालियां फॉर चीची मिस्टर गोविंदा. एंड आई वुड नाउ लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज द मैन यू नो हु नीड्स Who is actually a living legend, I must say. Please put your hands together for Mr. Pehlaj Nelani and Mrs. Neeta Nelani. I would request Mr. Mahesh Anand to kindly join us on stage. I would also request Mr. Sushil Agarwal from Ultra Music to join us on stage. Request Mr. Ishwar Kumar and Mr. Mehboob to kindly join us on stage.
for the photo op. This lovely track is composed by Mr. Ishwar Kumar. The lyrics are by Mr. Mehboob and sung by Benny Dayal, ladies and gentlemen. I would also like to thank our partners, Ultra Music, on which the content will be available online, and also Wow Momo Foods. This is Mahesh Anand here. I just want to say one thing. After 18 years, I have two gods in my life. One is Pailaj Niralani, and one is my sister, Lata Dasgupta. He gave me a break after 18 years. I wish and I hope you all welcome me back. And these are my friends, Chichi Bhaiya, Shakti Kapoor, Tinu Verma. These are my giants of my life. I hope you all welcome me back. This is Mahesh Anand. Thank you. Thank you so much. We request, hello. We all request Pailaji, Sethji to come on the stage and bless the entire star cast. Chini, Chirag, Bunno, come on the stage. Chini, Tunu, where's Chini? Thank you. Thank you, everyone. Oh,
Thank you very much, ladies and gentlemen. I would now request everyone to join all our wonderful celebs, all the stars, for cocktail dinner. And thank you very much for your presence. Enjoy the evening. Thank you. तांबे अरे आराम से करो तांबे तांबे काम करने दो ना टेक्निशियन क्या करना चाहेंगे एक क्या हुआ फिल्म आ रही है काफी दिन क्या हुआ कुछ नहीं हुआ दादा जोड़ी काफी दिनों के बाद नजर आएगी पर्दे पे तो 25 साल के बाद सर और आप लोगों को याद है गोविंदा जी को पहला जी इस इंडस्ट्री में लेके आए और 25 साल के बाद इतनी बड़ी फिल्म बनाई उनके साथ वापस और लकीली मैं भी हूँ फिल्म में और मेरी और गोविंदा जी की जोड़ी भी अच्छी है हमारी टाइमिंग अच्छी है एंड मैं प्रार्थना करता हूँ कि ये फिल्म मैंने देखी बहुत एंटरटेनिंग है बहुत खूबसूरत फिल्म बनाई है और हमारे डायरेक्टर सिकंदर जी हैं सिकंदर खन्ना सिकंदर हाँ तो और दो नई लड़कियाँ इंट्रोड्यूस की हैं और आप जानते हैं कि इन्होंने किस किस को इंट्रोड्यूस किया है गोविंदा जी को किया है चंकी को किया है नीलम जी को किया है इवन दिव्या जी को किया है और इवन गोविंद नामदेव को किया है और मुझे री इंट्रोड्यूस कर रहे थे एज ए हीरो बट नो प्रॉब्लम अच्छा है मैं नहीं बना हाँ सर आपकी और गोविंदा सर की जो जोड़ी है हमेशा कमाल की थी पर्दे पर राजा बाबू हो या और भी कोई फिल्म हो क्या कहना चाहेंगे कि वो मैजिकल चीज़ इस फिल्म में भी देखनी सर मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि ये सबसे ज़्यादा मैजिकल इस फिल्म में है क्योंकि हम खुद करते करते हंस हंस के गिर जाते थे खुद करते करते गोविंदा जी को हंसाना बहुत मुश्किल है आई मीन वो सबको हंसाते हैं लेकिन शॉट में हंसाना बड़ा मुश्किल वो हंसते हंसते सब हंसते हंसते तो आई बिलीव दिस इज़ अ अमेजिंग फिल्म एंड आई प्रे टू गॉड दैट इट शुड डू गुड फॉर एवरीवन आपकी कल एक और सेंसेशनल फिल्म जर्नी ऑफ फर्मा भी आ रही है हाँ जी वो कल आ रही है वो एक डिफरेंट फिल्म है और आई विश एवरीवन ऑल द बेस्ट बट इधर मैं इस फिल्म के लिए आया हूँ तो अच्छा नहीं लगता मैंने उस फिल्म में काफ़ी प्रमोशन की है एंड गॉड ब्लेस इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल फिल्म वेरी नाइस फिल्म and yes. It's got a good content in the film so god bless both the films sir in the hashtag #MeToo campaign ko lekar sir main bilkul baat nahi karunga kyunki hum yahan pe abhi achhi baatein pehla jinalani ji ke film ke bare mein kar rahe hain ye topic chalta rahe ha diwali ki deepawali ki diwali ki sabko shakti kapoor ke aur unke parivar ki taraf se shubh shubh kamnaen sari duniya jante hai na main bahut sharif aadmi hu sabko sharif sharif aadmi ki शुभ शुभ कामनाएं थैंक यू वेट रोलिंग आराम से करो सब लोग शांति से रोलिंग कहना चाहूंगा आपकी पलाश ज्ञान सर की जो जोड़ी है पिछले 25 साल से ज्यादा मतलब मैजिकल फिल्म्स दी क्या कहना चाहेंगे इस फिल्म के बारे में कि वही मैजिक देखने को मिलेगा दर्शकों को ज्यादा हो गया 29-30 साल हो गए लव 86 के मैंने की थी पहली फिल्म और फिर पहला जी से साथ झूठा इल्जाम के साथ
सुपरहिट फिल्मों का जो जो दौर शुरू हुआ वो कभी थमा ही नहीं. एंड मेरा ये सोचना है कि अभी तक तो फ्लॉप नहीं आई है कभी फिल्म में. और झूठा इल्ज़ाम, फिर शोला शबनम, देन आँखें, और अब रंगीला राजा. एंड आई फील दैट मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं कैसे तारीफ करूँ. आई ऑलवेज फील लाइक जैसे आई हैव स्टार्टेड अ न्यू जैसे न्यू कमर्स कैसे काम करते हैं वैसे शुरुआत फिर हुई. और बहुत से ऐसी सरप्राइज जो पहले कभी नहीं देखे गए हों मेरी फिल्मों में ख़ास तौर पे. और साथ में पक्का गोविंदा छाप सिनेमा है, वो तो है ही है. थ्रू आउट कॉमेडी एंड डांस गाना सब चलता रहता है. उसके बावजूद मुझे ये जो फिल्म जो है ये मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे घर परिवार के लोगों के दिलों को छुएगी. क्योंकि हर घर परिवार में ऐसे रंगीला राजा होते हैं और उन्हें उसे झेलना भी पड़ता है. एंड हंसते हंसते ऐसा मैसेज दिया है इस फिल्म में प्रहलाद जी ने कि जो हर घर परिवार के लिए बहुत महत्वपूर्ण है. क्योंकि जो अच्छे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हैं कि वाकई वो अच्छे हैं तो उसे संभालें जिससे हाथ से कहीं ना कहीं मिस्टेक्स हो गई है. और जो मिस्टेक किया है ज़रूरी नहीं है कि वो विलन हो या रॉन्ग हो या गलत हो, वो हीरो निकलता है. क्योंकि हम हर व्यक्ति के अंदर कहीं तो उसमें वो होता है, रंगीला राजा होता है, हीरो होता है, और वो कहीं बाहर निकलता है. तो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि ज़िंदगी जो है वो बेरंग ना हो और रंगीन हो, तो वैसी रंगीन हो के लगे कि हाँ वाकई अच्छा लग रहा है, पूरे घर परिवार में अच्छा लग रहा है. तो वो मुझे ये थॉट बहुत अच्छा लगा. ख़ास तौर पे लेडीज़ जो है मुझे लगता है और यंगस्टर्स उन्हें ये फिल्म जो है ये बहुत छुएगी ऐसा मुझे लगता है. आई वुड लाइक टू से थैंक्स टू प्रहलाद जी कि जिस वक्त फिर मेरे पास ज़्यादा फिल्में नहीं थी और मुझे ऐसा लग रहा था कि फ्राइडे ये साइन की हुई थी और ये शुरू हो गई. तो बहुत साल पहले जैसे लव 86 रिलीज़ होते ही झूठा इल्ज़ाम लगी थी, सेम ऐसा ही हुआ है, वही समय है. और फ्राइडे रिलीज़ हुई है, आप लोगों ने बहुत देखी होगी, बहुत पसंद की सभी ने. और अब राजा रंगीला आ रही है. एंड आई फील कि ये हम दोनों की जो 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 ये हिट की ये जो सक्सेस रही है, ये जुड़ी रही है, उससे आगे निकलेगी ये फिल्म. घर परिवार वाले लोग बहुत उसे लाइक करेंगे, पसंद करेंगे. अच्छा, आपने बहुत सारे डबल रोल किए हैं तो इसमें क्या खास बात है जो आपको चैलेंज? मैं जैसे कह रहा था कि हर अच्छे आदमी में अच्छाई है, ये हम तब समझ पाते हैं कि जिस वक्त वो किसी की बुराई कैसे निकालता है, तो डिस्कार्ड कर देने से या उसको रॉन्ग समझ के उसे दूर हो जाए या उसका साथ ना दें या उसे गलत समझ के उसे हमेशा के लिए दूर कर दें, ये जैसे थॉट होते हैं, इस थॉट से निकल के वो थॉट है कि कैसे पूरा घर परिवार संभाला जा सकता है, कैसे साथ दिया जा सकता है. और ऐसा व्यक्ति है घर में कि वो रंगीला राजा टाइप है तो उसे वो कैसे समझाया जा सकता है कि उस पर जिम्मेदारी है घर की कि वो कैसे उसे संभाले. और वो हीरो होगा तो वो हीरो उसमें से बाहर निकलेगा. और मुझे ऐसा लगता है कि ख़ास तौर पे यहाँ पे इमोशंस कभी ख़त्म नहीं होते हैं, वो तो निकल ही आते हैं बाहर हर उसमें. तो उसमें भाइयों का प्रेम नज़र आता है, जो पारिवारिक प्रेम नज़र आता है, बहुत से ऐसी चीज़ें हैं और हंसी मजाक के साथ निकलता है. तो मतलब कि मुझे ऐसा लगता है कि इट इज़ अ सिनेमा आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम. इट्स अ सिनेमा एंड देन यू ऑल विल हैव अ ग्रेट टाइम. मुझे मैंने आंखें जिस वक्त फिल्म देखी थी तो मैं कहा था कि मुझे ये शोले नहीं है पर
मुझे ऐसा लगता है बहुत मतलब हिट होगी। मैं साफ साफ कहा कि मुझे ये शो लेनी है, आप जैसे आपने सोचा है। ये वैसे ही मैं जिस वक्त फिल्म देख के बाहर निकला तो मुझे ऐसा लगा कि ये बहुत ही हिट जैसे सिनेमा होते हैं। अब वो कैसे कितना कहाँ कैसे निकलेगा कमाल वो तो समय कह सकता है, परंतु मुझे ऐसा लगा क्योंकि ये ख़ास तौर पे जो लेडीज़ हैं, जो जैसे हम कहते हैं कि पुरुष घर चलाता है, स्त्रियां जो हैं वो दुनिया चलाती हैं, तो वो इसीलिए कि वो सहन करती हैं, प्रेम करती हैं, पूरा घर परिवार साथ में लेके संभाल के चलती हैं, तो उनमें वो क्षमता होती है कि नेगेटिव को धिक्कार दें या बर्बाद कर दें, ऐसी नहीं होती, वो उसे निकाल के कैसे उसको अच्छा कर देती हैं, वो थॉट है इसमें, तो मुझे बहुत टच किया। तो ये किसी भी हद में निकल सकती है, कैन बी आई थिंक वेरी बिग हिट। सर दिवाली आ रही है, क्या स्पेशल? बहुत शुभेच्छा प्रदान करता हूँ और धन्यवाद देता हूँ कि बहुत समय ऐसा हुआ कि मुझे लगता है कि 9 वर्ष हो गए मुझे रोल नहीं मिल रहे थे जो जिस तरह के मैंने उम्मीद की थी। जैसे हैप्पी एंडिंग हो तो उसमें मैंने कॉमेडी किया था, किल दिन में मैंने विलन प्ले कर दिया था, परंतु एज ए हीरो मैं आऊँ ये बहुत समय हो गया था। मैंने मेरी फिल्म में ट्राई किया, आ गया हीरो में, परंतु समहाउ वो क्योंकि नोटबंदी के टाइम पे रिलीज़ हुई तो वो उस हिसाब से नहीं चली। फ्राइडे से ये शुरू हुआ है, उम्मीद करता हूँ कि ये सक्सेस का दौर जो है ये पुनः मेरे जीवन में आएगा, उम्मीद करता हूँ। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, थैंक्स अ लॉट, थैंक्स। कहाँ जाओ? मैं बस ठीक कैमरा सेंट्रल लुक सर, सबसे पहले मुबारक हो इस फिल्म के बारे में कि काफी मनोरंजक फिल्म नजर आ रही है, क्या कहना चाहेंगे? काफी लंबा वक्त लगा आपको गोविंदा सर के साथ फिल्म बनाने के लिए, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? देखिए, जब जागो तब सवेरा, 25 साल के बाद मेरे और गोविंदा के बीच इस जोड़ी की जो है जब तकदीर लिखी हुई है तब आएगी। और 25 साल के बाद जो है, पहले 3 फिल्में हमारी बहुत ही हिट थी और हमेशा अलग अलग किरदार जो है गोविंदा ने मेरी फिल्म में निभाया है, और इस फिल्म में भी और तीनों फिल्मों में मेरी लड़कियां जो है हीरोइंस जो है सब नई थी, और गोविंदा जब भी नई लड़की के साथ मेरी फिल्म में आता है तो हमेशा धमाल और कमाल कर देता है। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, प्रहलाद जी के साथ काम करके बहुत अच्छा लगा। सो आई रिमेंबर मैं जब इनसे पहली बार मिलने गई थी, ही इज़ एक्चुअली दैट वन पर्सन जिनसे मैंने स्क्रिप्ट नहीं मांगी। आई मेट हिम एंड ही सेड मैं ये फिल्म बना रहा हूँ एंड देयर इज़ गोविंदा सर, एंड ऑब्वियसली गोविंदा सर मुझे बता चुके थे फिल्म के बारे में। इन्होंने मुझे स्क्रिप्ट नहीं दी, ना ही मैंने मांगी, एंड देट वॉज लाइक ऑल फेथ एंड ऑल ट्रस्ट, एंड आप रिजल्ट देख सकते हैं। जेन्युइनली होप इट वर्क्स। इसलिए जो है फेथ रखो, अब जो है अच्छी बनेगी और अच्छी रिलीज होगी, सो डोंट वरी। ना सुनो तो बहुत अच्छा है, सुनो तो कहीं भी जो ना कहीं मिसगाइड हो जाता है। आई नो। तीन फिल्में आई आपको जी, दो गोविंदा सर के साथ में, क्या कहेंगे इसके बारे में? और भी क्या आ रही है गोविंदा सर के साथ में फिल्म में आपकी? लेट्स होप। मैं गोविंदा सर की बहुत बड़ी फैन हूँ। आई मीन फर्स्ट टाइम फॉर द फर्स्ट फिल्म ऑल्सो जब मुझे पता चला कि इट्स विद गोविंदा सर, आई वाज एक्चुअली लाइक ट्राइंग टू प्ले कूल एंड ऑल कि ठीक है इट्स ऑल कूल, बट आई वाज जेन्युइनली वेरी एक्साइटेड। इस फिल्म का बेस्ट पार्ट इज कि माय लुक एंड माय रोल बहुत डिफरेंट है। प्रहलाद जी ने एक सर्टन वे में कंसीव किया था, उन्होंने मुझे लुक के रेफरेंसेस दिखाए एंड ही वाज वेरी पर्टिकुलर, ही इज लाइक मैं चाहता हूँ ऐसा ही हो। इनफैक्ट शूट करते समय कॉस्ट्यूम्स लाइक बहुत बेसिक चीज़ है, बट प्रहलाद जी वुड बी लाइक यू नो वो दो लिटिल लिटिल थिंग्स, हिट बी लाइक नहीं नहीं ये ऐसे से ऐसा होना चाहिए, सो आई वाज लाइक ओके ये ऐसे से ऐसा ही होगा। सो दैट्स ही इज एक्चुअली वन ऑफ द मोस्ट हार्ड वर्किंग पीपल आई हैव मेट एंड वर्कड विथ, क्योंकि सेट पे जब सब टायर्ड हो कैसे बोलते हैं ओह कितना लॉन्ग डे था एंड वी ऑल गो बैक चिल, ये स्क्रिप्ट पे काम कर रहे होते थे, सबके साथ बैठ के सिटिंग कर रहे होते थे, पूरा दिन ये सेट पे लिटरली खड़े होते थे, उनका पैर भी स्वोलन था। आई वाज लाइक हाउ यू नो, बट आई थिंक देयर इज समथिंग टू लर्न फ्रॉम एंड ईच फिल्म आई फील आई गेट बेटर। मैं मॉडल यस ऑफ कोर्स, दिस इवनिंग इज आल्सो वेरी स्पेशल, ये इवनिंग भी मेरे लिए बहुत स्पेशल है, एंड प्रहलाद जी आई मीन द न्यू कमर को एक बड़ा नाम नहीं मिलता, एंड आई फील माई सेल्फ सो लकी कि मुझे दो बड़े नाम मिल गए हैं, मिस्टर प्रहलाद नलानी एंड गोविंदा जी,
एंड गोविंदा जी तो लाइक वैसे भी लेजेंड है, इनके साथ काम करके बहुत मज़ा आया मुझे. ही इज़ सो सिंपल एंड हम्बल पर्सन. और जब भी हम लोग साथ में सेट पे होते थे तो ही यूज़ टू बी लाइक सो कोऑपरेटिव कि ऐसे करते हैं वैसे करते हैं. एंड प्लस पहलाद सर, ही यूज़ टू गाइड अस कि ओके ऐसा करो वैसा करो, यू नो. तो इट वॉज फन मोमेंट ऑल्सो एंड इट वॉज वेरी फैमिली एनवायरमेंट आई कैन से ऑन द सेट. आई डेंट फील आई एम आउट ऑफ माई फैमिली, आई डेंट फील आई एम आउट ऑफ माई प्लेस, यू नो. इट वॉज वेरी गुड एंड इट इज़ एक्साइटिंग बिकॉज दिस इज माई डेब्यू फिल्म. सो ऑल द गुड लक टू मी, ऑल द गुड लक टू आर स्टार कास्ट एंड आर टीम. फर्स्टली आई वुड लाइक टू से अ बिग थैंक्स फॉर सर बिकॉज यस, सर के साथ और गोविंदा सर के साथ काम करना किसी के लिए भी ड्रीम कम ट्रू होगा. तो वट एवर आप इस मूवी में मुझे देख रहे हैं बिकॉज ऑफ हिम, सो ऑल क्रेडिट गोज टू हिम. सो थैंक यू सो मच. सर इसमें गोविंदा सर के अलग अलग रूप हमें देखने के लिए मिले हैं जो नॉर्मली पुराने पिक्चर्स में था, 90s के 2000 पिक्चर्स में था. भैया रूप जब फिल्म जब बनती है तब नहीं होती है. किसी रूप में जो है फिल्में जो है पुरानी थी वही चलती थी, जो नहीं आई है उसकी बत्ती गुल हो जाती है. तो हमेशा जो है ना जो स्क्रिप्ट होती है जो डिमांड होती है स्क्रिप्ट की उसी हिसाब से होती है. ये नहीं है कि डबल रोल उस ज़माने में आता था डबल रोल की, अभी जुड़वा आई तो आपको वो क्या नया लगा आपको उसमें, या नहीं नहीं आप अब अर्जुन कपूर की एक फिल्म आई उसमें क्या नया था, वो भी फिर 90 में गिना जाएगा. क्योंकि 90 से लेके मैंने गोविंदा के 86 से लेके गोविंदा के साथ मैंने जो दिखाया उसमें, जिसमें गोविंदा उस ज़माने में भी उतनी एनर्जी थी और मेरा दिखाने का मकसद वही था कि 86 से लेके आज तक 33 साल हम लोगों के रिलेशन में हुआ है वो एनर्जी, आई एम स्ट्रीट डांसर हो या अउआ हो या लाल दुपट्टे वाली हो, तो उसके अंदर जो एनर्जी थी रंगीला राजा में जो आप टाइटल ट्रैक आज देख रहे हो आप, उसमें एनर्जी उनसे ज़्यादा है, उनसे ज़्यादा स्टेप अलग है. तो मुझे लगता है कि वर्सेटाइल जो आज के डेट में जो एक्टर्स जो है ना ये डांस करते दिखाई देते हैं आपको, बहुत सारे डांसर हैं जो सो कॉल्ड डांसर जो पहले नहीं थे लेकिन आज करते करते बन गए, लेकिन गोविंदा तो वर्सेटाइल है और उन्होंने मतलब जो है जो डांस है जो भी इसको स्टेप दे दो इन 1 सेकेंड ही इज़ रेडी विद द फॉर शॉट. तो गोविंदा ने ये जो टाइटल ट्रैक जो है रंगीला राजा का किया, जो आप विटनेस हो देखते हुए, तो आप देखिए और जनता आज का यूथ जो है 90 के गोविंदा आज गाने रेट्रो सॉन्ग जो है आप 92.7 में देखते हैं जिसके साथ मैं पार्टनर हूँ, तो उसके अंदर सिर्फ वही गाने बजते हैं, आर डी बर्मन के वही सुनते हैं. आज के यूथ को भी पुराने गाने ही पसंद है, ओल्ड इज़ गोल्ड जब बोला जाता है तो ओल्ड और गोल्ड में जो है गोविंदा पैदा ही उस ज़माने में हुआ था, तो आज तक स्टील जो है बन के काम कर रहा है. तो आज ये नई नई लड़कियों के साथ काम कर रहा है वो एकदम फिट हो रही हैं. आई थिंक इनका नसीब और मेरे नसीब जो गोविंदा के साथ जुड़ा हुआ है हमेशा नई लड़कियों के लिए वो वरदान बन के आता है. तो मुझे लगता है ये वरदान जो है फिर से एक बार ये होगा. पहले गोविंदा सर पर काफ़ी आरोप लगाया जाता था कि वो लेट आते हैं, प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर्स को तकलीफ देते हैं, काफ़ी प्रॉब्लम्स होती थी, कितने चेंजेस लग रहे हैं अभी आपको? तकलीफ वो बदन में कोई तकलीफ हो तो दवा खाओ तो निकल जाती है. तो गोविंदा ने बहुत सारी दवाइयां खा ली है, जो प्रोड्यूसरों को तकलीफ देता था उस दवाइयों को जो है उसने ख़त्म कर दिया ताकि प्रोड्यूसर को कंप्लेंट ही ना हो. वो तो चुस्त फुर्त और मतलब टाइम पे आने वाला, क्योंकि वो कर्म अपना कौन था कुंभकर्ण, जो कुंभकर्ण का चोला उतार के फेंक दिया रंगीला राजा का पहना है उसने. इसके अलावा जी सेंसर को लेके कुछ सेंसर पर है, लेकिन ये फिल्म सेंसर को लेकर कहीं पर हो जाएगी, एक काम कीजिएगा मैं इस वक्त जब पिक्चर सेंसर में जाए आप प्रोड्यूसर बनिएगा, जो कटवाना है कटवा के आइएगा. इसके अलावा सर मीटू कैंपेन के बारे में क्या कहना चाहेंगे, कितना सपोर्ट कर रहे आप इसे? हाँ देखिए मी टू जो है मुझे लगता है कि ज़िंदगी में अगर आप कब्र खोदना शुरू करोगे तो आपको हर आदमी रंगीन नज़र आएगा, जो रंगीला राजा हमारा इसमें है. मी टू में नहीं फंसा लेकिन कहीं ना कहीं फंस गया हमारा, ये भी मी इसमें भी मी टू है लेकिन उसके कहीं ना कहीं फंस गया, लेकिन नहीं फंसा कहीं और फंसा परिवार में फंस गया वो. तो मी टू हर आदमी रिलेटिव है और ये फिल्म की जो है हर किसी की बायोपिक हर आदमी आइडेंटिफाई करेगा और हर परिवार हर बीवी हर बहन हर भाई
को लगेगा कि मेरा पति मेरा भाई मेरी बहन मेरे साथ तो वफादार है, लेकिन जो फिर भी कर्म कर रहा है अपने ऐश के लिए अपनी ज़रूरत के लिए, वो शायद जो ना हमें करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। ऐसे करने से क्या मुसीबतें आती है या आएगी, वो उसके लिए तैयार हमेशा रहना चाहिए। दिस इज़ अ काइंड ऑफ मैसेज फिल्म फॉर मी टू। अच्छा, लेकिन सर इसमें काफ़ी सीनियर एक्टर्स के नाम आ रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? देखिए, मेरे जो ना मैं परिवार में काम करता हूँ, मेरा टेक्नीशियन हो चाहे एक्टर्स हो, मेरे परिवार है। मेरा पहला परिवार है मेरी वाइफ नीता नियालानी, चिराग नियालानी, विक्की नियालानी, और ये दूसरा पैरल जो है मेरा परिवार है चिराग दीप इंटरनेशनल यूनिट। जब फिल्म चलती है तो स्पॉट बॉय भी बोलता है मेरी फिल्म चली, नहीं चलती है तो वो बोलता है अरे क्या बहुत मनमानी कर रहे थे इसलिए नहीं चली। तो हर आदमी क्रिटिसाइज़ करना पड़ता है, लेकिन मेरी ये परिवार है जो एक्टर मेरे साथ जो है 40 साल, मैंने 1979 में पहली फिल्म बनाई थी, आज भी वो कलाकार मेरी इस फिल्म में काम कर रहे हैं। जो स्पॉट बॉय उस फिल्म में था वो भी आज इस फिल्म में काम कर रहे हैं। तो मैं भेदभाव नहीं रखता हूँ, अपने परिवार के साथ पारिवारिक पर्सन हूँ, परिवार को लेके साथ चलता हूँ। और आपने देखा है कि आप ये फिल्म देख रहे हो, अभी आप ट्रेलर देख रहे हो, आपको आज के और कल के नौजवानों, आज के नौजवानों और कल के बुढ़े टेक्नीशियनों में आपको क्या फ़र्क लगता है? थैंक यू सर। आप वो आप अपना जो है प्यार योगदान और अपने 90s को भूल के गोविंदा को 2018 का हीरो बनाइए। देखिए 14 साल पहले राज किया था और आपने बनवास दे दिया, उसको लोगों ने बनवास दिया। अब मुझे लगता है राम जो है अपनी गद्दी पे वापस आ गया और सीता जो है भले बनवास हो जाए सती हो गई, लेकिन फिर भी राम राम ही रहा आज तक, युग युग तक राम को लोग भूले नहीं। जय सीता, जय सीता। फोटो चाहिए?